तो गाइस पता नहीं कोई बहन का लोड़ा नोट चिपका के बिल्कुल पता नहीं चला, मतलब जल्दबाजी में दुकान पे दिखाऊं एक जादू आपको। ए देखियो कैसा, मतलब कहाँ से आ गया ये लोग, कहाँ से आ गए ये तो बता दो मुझे। डबल गांधी जी, दूसरा डबल गांधी जी का नोट आ गया, तो 20 का पहली बार देख रही हूँ, बताओ देखा है यार, पता नहीं कौन चिपका के सुसरी का, ध्यान दिया नहीं क्योंकि पैसे इतना आते हैं, ध्यान दिया नहीं जाता है 20-20 के नोटों पे। यार देखा मैंने कि यार ये नोट कौन देख गया भैया, कौन देख गया सुसरे।